Beautiful, beautiful. कमरा नंबर 208 दोस्तों, मोहान जिम कॉर्पेट पार्क के पास, मोहान एरिया, इस लवली प्लेस। यहाँ से दिखाते हैं। देख बहुत बड़ा रिजॉर्ट है, बड़ा प्यारा है। ये किसी और का है, बीच में जाली लगी है, उस तरफ किसी और की रिजॉर्ट है। ये हट बनी है उनकी, हमारी ऐसी बनी हुई है। बहुत बड़ा है। कितना बड़ा, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा अगर सारा इधर उधर से कवर किया तो। बाहर निकल के नदी नहीं है। तो मौसम इतना खतरनाक और इतना अमेजिंग था, देखने लायक था। अब जा रही पैदल पैदल नदी की तरफ, लेकिन वो ये नदी है यहाँ पे। मुझे वीडियोस एडिट वगैरह नहीं करने आती है, इसलिए मुझे पता नहीं है कि सारी वीडियोस को कैसे जोड़ते हैं और एक सिंगल वीडियो में इतना बहुत लंबी नहीं हो जाएगी, बोर हो जाएंगे आप लोग। छोटी छोटी शॉर्ट्स ज़्यादा बढ़िया। अब दूसरी वीडियो में मैं आपको नदी के पास मिलती हूँ, ठीक है। ये रास्ता है उसका, जा रही हूँ नदी के पास, और वो सामने दिख रहा है। तो जय हिंद दोस्तों, अभी दूसरी वीडियो मिलते हैं।